वाओ, ये देखो कितना अच्छा घर। ये बेबी है, ये बेबी के घर है, ये बेबी की मम्मी है। एक नो, ये एक बेबी कहाँ चली गई? ये रही बेबी। ये यहाँ क्या कर रही है? ये देखो, ये तो बेबी तो खाना बना रही है। ये रहा स्टोव, ये रहा कढ़ाई है, ये रहा देखो, ये रहा इसका सिलेंडर। ओ वाह, नो ये क्यों चिल्ला रहा है? नो, इसका तो लग रहा है शेर खाने आ रखा है। चलो इसकी मदद करनी पड़ेगी। चलो चलो। ओह ये देखो एवेंजर्स। क्या एवेंजर्स के पास तो गन भी है। क्या मैं तुम्हारी गन ले जाऊं? हाँ ले जाओ, फिर वापस कर देना। हाँ हाँ वापस दे देना। चलो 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 चलो, पहले इसको गोली मारते हैं। चलो। ओह नो, गिर गई है तो। चलो चलो इसको भी मारते। मर गया, मर गया। चलो ये भी मर गया। वाओ, वो देखो बेबी, देखो कितना खुश हो रहा है। मार दिया। चलो वाओ बेबी, चलो चलो तुम। ये बहुत गंदे है। चलो इनको छोड़ के आते हैं। चलो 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 इनको छोड़ के आते हैं। ये रही गन, ये लो अपनी गन। बहुत बढ़िया, आपने हमारी मदद की, थैंक यू। वाह, ये देखो कितनी सारी गाड़ी, कितने सारे बाइक। देखो देखो, चलो इनको चला के देखते हैं। चलो पहले इसको चला के देखते हैं। वाह कितना भागा ये। ओह वाह, ये भी चली। वाह ये भी चल रही है। ये भी बहुत भाग रही है। चलो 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 इसको चला के देखते हैं। ओह ये भी भाग रही है। ये भी बहुत भागी। ओह ये भी देखो देखो देखो। ओ ये देखो, ये एक्सीडेंट हो गया यहाँ तो। ये बाइक को नहीं, ये देखो कहाँ भागे वो। वाह वाह, वो भी चला गया। ये देखो यहाँ के एक्सीडेंट हो गया। चलो इनकी मदद करते हैं। वाह चलो चलो। ये देखो कितनी अच्छी जेसीबी है, बहुत अच्छी है। ये देखो बहुत अच्छी है। ओहो नो नो, ये तो बहुत गंदी है। ये देखो कि चलो चलो, तुम तो बहुत गंदी हो, जाओ तुम अपने घर। वाह, ये देखो कितने बढ़िया बढ़िया हैं। ये देखो बहुत बढ़िया है ना। देखो देखो देखो, बहुत बढ़िया है ये। चलो इन गाड़ियों को साइड में करते हैं। और कभी ये देखो कितनी बढ़िया बढ़िया गाड़ी है। और नो, इस ट्रैक्टर वाले ने तो इसको जानवर को मार दिया। चलो चलो इनकी मदद करते हैं। चलो चलो तुम पहले पीछे करो। चलो इसको इसकी ट्राली के अंदर बिठाते हैं। अब तुम इसको हॉस्पिटल लेके जाओगे। चलो सही करा के लाओ इसको। जाओ जाओ हॉस्पिटल लेके जाओ जाओ। वाह ये देखो कितनी बढ़िया बस। वाह देखो कितनी बढ़िया बस है ना, बहुत बढ़िया। ये देखो ये रहा हेलीकॉप्टर। वाह ओ नो, ये तो हमने इसके बस की छत के ऊपर निकाल दिया। नहीं, नीचे करना पड़ेगा फिर से। चल चल फिर से उड़ाते हैं। ओ चल चलो। ओ ये तो बस तो ट्रक के अंदर लग गई। ओ नो, चल चलो बस को पहले पीछे करते हैं। चलो चलो करो पीछे। इसने तो हेलीकॉप्टर के अंदर मार दी। बस वाला बहुत गंदा ड्राइवर है। ये इसको इसको यहाँ लगाओ, हेलीकॉप्टर को यहाँ से उड़ा के यहाँ करो। वो बहुत अच्छा। ये हलक यहाँ क्या कर रहा है? चलो हलक लेके चलो बेबी को, मेले में घुमा के ला रहे हैं। चलो चलो चलो, बेबी का बेबी तो ये रहा। चलो चलो बेबी को चीज़ें दिला के लाते हैं। चलो ये देखो यहाँ तो बहुत सारी चीज़ें। चलो चलो इनको उठाते हैं। चलो चलो डाल दो डालो, ट्रक में सबकी सब डाल दो। बेबी के लिए सब डाल दो। बेबी सबकी सब खाएगी। ये रही चिप्स की पैकेट भी है यहाँ, तो डाल दो। ओह ये रहा देखो, ये रहा हलक। हलक तुम जाओ अपनी बाइक लेके घर चले जाओ। ना हलक तो गिर गया पीछे, बाइक तो चली गई। वो घर छोड़ा ना। हाँ ये तो खुद ही गिर गया। चलो चलो चलो। ओ नो, ये तो फिर से गिर रहा है। चलो इसको बोल तो चला जाओ घर। हम लोग को ट्रैक्टर में लेके जाएंगे। ये रहा हलक का ट्रैक्टर। चलो चलो। वाह हम ट्रक लेके घर आ गए। चलो बेबी को यहाँ उतारते। चलो चलो पहले हलक को उतारते, फिर चलो बेबी को उतारते। वो बेबी तो यहाँ नीचे गिर गई। चलो चलो बेबी को यहाँ बिठाते हैं। वाह बेबी तो फिर से गिर गई है। बेबी को बिठाते हैं यहाँ। बहुत बढ़िया, तुम यहाँ ही रहो। चलो बढ़िया हैं, तुम बहुत अच्छे हो। वो ये देखो पार्ले जी का बिस्कुट भी है। ये देखो दो दो बिस्कुट है। ये चॉकलेट वाले बिस्कुट है। बिस्कुट हमने दे दिए। ये ट्रक है हमारा। चलो ट्रक लेके चलते वापस। ओह हलक यहाँ कैसे गिर रखा है? हलक को खड़ा करते हैं। चलो चलो चलो, हलक को खड़ा कर दिया। नो, इस ट्रैक्टर ने तो देखो गाड़ी के ऊपर देखो ट्रैक्टर चढ़ा दिया। चलो चलो इस ट्रैक्टर को पीछे करते हैं। ये बहुत ट्रक का बंदा है, गंदा है। और चलो चलो पीछे करो।
चलो ठीक है, ये भी ठीक है, ये भी ठीक है, ये भी ठीक है, बढ़िया है ये तो, बहुत बढ़िया। चलो तुम भी चलो, तुम भी चलो, तुम भी चलो। वाओ, ये वो नो, ये तो एक दूसरे के अंदर बज रही है वो। चलो इसके ऊपर एक एक बिठा देते हैं। चलो देखो देखो, बहुत बढ़िया है ये तो। नो, ये स्कूटर हलक का किसने टेढ़ा कर दिया। चलो इसको खड़ा करते हैं। हाँ चलो, वो भी चलो। वो चला गया, वो तो बहुत बढ़िया है। ये भी देखो, बहुत बढ़िया गाड़ी। ओ देखो देखो, ये रॉकेट कर लो, तुम अपने घर जाओ। ये देखो बस, देखो कितनी बढ़िया बस है ये। कितनी बढ़िया बस है ये, बढ़िया बस है ये बच्चों। देखो देखो, नो ये तो बस बहुत बढ़िया। चलो बस खोलते। ओ नो, इसने कार के अंदर मार दी, वो कार पलट गई। हाँ तो चलो चलो, ये बस भी बहुत करनी है, इसको पीछे करो। चलो यहाँ करो, बस को जाएंगे पीछे। जाओ जाओ, तुम जाओ। ये हेलीकॉप्टर देखो, कितना अच्छा हेलीकॉप्टर है। वो इसको चला के देखते हैं। अच्छा बढ़िया, बहुत बढ़िया है ये तो। चलो वाह, कितना बढ़िया है ये तो। यहाँ तो पेड़ भी है, देखो पेड़ देखो, कितना बढ़िया पेड़ है। और नो, ये देखो कितने जंगली जानवर आ रखे हैं। जो देखो देखो, ये देखो, ये भी देखो, ये देखो, ये देखो, बहुत सारे जानवर आ रखे हैं। इसको तो देखो ट्राली में डालना पड़ेगा। चलो ट्रैक्टर लेके आते हैं। चलो चलो, ये हमारा ट्रैक्टर आ गया। चलो इसको डालते हैं, जंगल में छोड़ जाते हैं। चलो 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 चलो, इसको डालते हैं। चलो जंगल में छोड़ने के लिए चलो आगे। चलो इनको छोड़ते हैं। ओ नो, ये गन किसकी है। ये गन तो लग रहा है स्पाइडरमैन की है। चलो उसको देख के आते हैं। ये छोटा एवेंजर इसकी गन है वो। चलो इसको देते। ओ ये देखो, बहुत बढ़िया, इसको भी हमने गन दे दी। इसके पास तो दो दो गन है। देखो, एक ये रही, एक ये रही। वाह कितनी अच्छी है। ये रहा हमारा पीको। वाह कितना अच्छा है ना। ये रही हमारी गन। ये रहा हमारा सामान। देखो ये रसोई का सामान है, यहाँ खाना बनाते हैं। यहाँ देखो पीने का। ये सिलेंडर किसने टेढ़ा कर दिया, इसको खड़ा करते हैं। वाह, ये रहे बेबी। चलो बेबी को लेके चलते हैं। वो बेबी के साथ ये सामान भी लेके चलते हैं। चलो चलो, सामान रख लो वापस। देख आते हैं। चलो चलो, सामान भी खा लिया बेबी ने। चलो लेके आते हैं इसको भी वापस। चलो चलो। वाह कितना अच्छा सामान है ये तो। वो चॉकलेट तो यहाँ गिर गई। वाह, लग तो बहुत अच्छा है। वाह चलो ठीक है भाई। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए बच्चों। जल्दी से कर दो नई वीडियो देखने के लिए।